फैक्ट नंबर 1, क्या आप जानते हैं बाघ अन्य जानवरों की आवाजों की नकल भी कर सकते हैं। शिकार को अपनी तरफ खींचने के लिए यह तरीका उनके लिए बहुत ही कारगर होता है। फैक्ट नंबर 2, बिल्ली के रीढ़ की हड्डी में 53 जोड़ होते हैं जो कि उसकी पीठ को काफी लचीला बना देते हैं। फैक्ट नंबर 3, यह अनुमान लगाया गया है कि लगभग 21% कुत्ते अपनी नींद में खर्राटे लेते हैं। फैक्ट नंबर 4, अफ्रीकी हाथियों की तुलना में एशियाई हाथियों के टक्स बहुत छोटे होते हैं। फैक्ट नंबर 5, उल्लू आसानी से 100 फीट तक देख सकते हैं। फैक्ट नंबर 6, डॉल्फिन को इंसानों का दोस्त भी कहा जाता है और ये इंसानों के साथ बहुत ही जल्दी घुल मिल जाती हैं। फैक्ट नंबर 7, बंदरों का IQ लेवल 174 होता है, ये गिनती भी गिन सकते हैं। फैक्ट नंबर 8, प्रजातियों के आधार पर बाज का जीवन काल 14 से 35 वर्ष के बीच होता है। फैक्ट नंबर 9, खरगोश जन्म के समय अंधे होते हैं। फैक्ट नंबर 10, गधों के समूह को हर्ड कहा जाता है।